तो आप लोग कैसे हो? मैंने ना अभी भी 3 फ़ोन में फ़ोल्डर डाले हैं। ये है वीवो का, ठीक है, ये वन प्लस फ़ोन है और ये ओप्पो है। अभी भी डाले हैं भाई, और मेरा नंबर ये रहा। बाकी किसी ने ना फ़ोल्डर लगवाने हो ना फ़ोनों के अंदर सस्ते में, मेरे पास आ सकते हो। RR फ़ोन सर्विस पे गारंटी पूरी रहेगी फ़ोल्डर की, बहुत बेस्ट रेट पे, ठीक है भाई। बाकी आप लोग बताओ मैंने क्या क्या रेट में डाले हैं। सबसे सस्ते फ़ोल्डर मेरी दुकान में मिलते हैं, साथ में वारंटी भी होती है फ़ोल्डर की। ऐसा नहीं कि मैंने डाल के दे दिया और बाद में आप लोगों को भूल जाओ। गारंटी है फ़ोल्डर की पूरी। आप लोग आ सकते हो RR फ़ोन सर्विस पे।